आज मैं छोटू बाइक पॉइंट खजोली से। और ये मेरे पास टीवीएस कंपनी का अपाची RTR 160 BS6 बाइक है। और आप लोगों को पता है कि अपाची के जो BS6 बाइक है टीवीएस कंपनी का, बाइक तो बहुत कंफर्टेबल है चलाने भाई, बाइक की कोई कंप्लेन नहीं, लेकिन कंपनी का एक बेवहियात सेटिंग है। न जाने कंपनी नशा ने बाइक को टाइट करता है क्या करके इसको डिजाइन किया है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। BS6 बाइक में 99% कस्टमर का कमेंट है, फर्स्ट कि बाइक को ड्राइविंग टाइम हैंडल वाइब्रेट करता है, दूसरा सबसे ज्यादा कमेंट है कि फ्रंट शॉकर में साउंड आ रहा है। और इस साउंड के लेकर गैरेज में सर्विस सेंटर में चक्कर लगाते लगाते कस्टमर परेशान हो जाते हैं। और साथ ही कस्टमर नहीं, मैकेनिक का भी सर का दर्द जो है ना, यहाँ से चल के पांव तक भाई चला जाता है। एक शॉकर रिपेयरिंग करने में 1 से 1.5 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा भी लग जाता है। शॉकर एल नया डालेंगे तो भी साउंड नहीं जाता है ढुक ढुक का, शॉकर में कहीं छेड़छाड़ किए तो भी नहीं जाता है। यहाँ तक हमने एक बाइक में प्लंजर, शॉकर के अंदर वाला हाइड्रोलिक है वो रिप्लेस किया तो साउंड बंद हो गया। एक बाइक में प्लंजर नया डाले तो भी साउंड नहीं बंद हुआ। शॉकर के ऊपर हमने कई एक्सपेरिमेंट वीडियो बना रखे हैं। और मैकेनिक लाइन ही एक ऐसा है जिसमें रोज कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलते रहता है। आज तक कोई मैकेनिक पूरा एक्सपर्ट नहीं बन पाया है। आप लोगों का क्या सजेस्ट है हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइए। और कितना कस्टमर इस अपाचे बाइक के शॉकर एंड हैंडल वाइब्रेट से परेशानी में है, जरूर एक बार हमें कमेंट करके बतलाइएगा। और वीडियो को इतना शेयर कीजिए ये वीडियो टीवीएस कंपनी तक भाई पहुंच जाए। तो अभी चलिए फटाफट से बाइक के फ्रंट शॉकर में साउंड, शॉकर को करते हैं फटाफट से ओपन। और इसके अंदर बिल्कुल एक छोटा सा जुगाड़ करेंगे और साउंड 110% आपको बंद हो जाएगा। शॉकर असेंबल रिप्लेस करने की कोई भी जरूरत नहीं है। इस बाइक का शॉकर के अंदर हम प्लंजर रिप्लेस करेंगे, न ही शॉकर ऑयल रिप्लेस करेंगे, न ही शॉकर ऑयल के अंदर कोई चीज मिक्स करेंगे। फुल असेंबल ऑयल के साथ ही छेड़छाड़ कर देंगे। अंत तक वीडियो, और चैनल पे नहीं है तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। अगर बाइक का बात कर ले, देखिए 10,000 किलोमीटर चला हुआ है। और शॉकर के अंदर हमने शॉकर का ऑयल भी रिप्लेस किए थे तो भी साउंड बंद नहीं हुआ। देखिए जो भी रहता है मैं वो रियलिटी से शेयर करता हूँ। आप लोगों के अंदर करना क्या है, एक बिल्कुल जुगाड़ करना है। इसका ऑयल हमने रिप्लेस करके चेकअप कर लिए, साउंड बंद नहीं हुआ। उसके बाद ऑयल के अंदर हमने कोई छेड़छाड़ किए, ऑयल को पतला कर दे तो भी इसका साउंड बंद नहीं हुआ। शॉकर असेंबल खोल के बाहर निकालते हैं, ऑयल को हम बाहर निकालते हैं। बस शॉकर ऑयल में एक छोटा सा ट्रिक आपको फॉलो करना है और साउंड आपको 110% रिमूव हो जाएगा। बस आप लोग वीडियो को लाइक करके एक तरह से भाई कमेंट कर दीजिए। परफेक्ट बाहर निकालते हैं, शॉकर के अंदर एक बूंद भी ऑयल नहीं है। तो अभी आपको क्या करना है, शॉकर के अंदर ऑयल नहीं डालना है भाई, शॉकर के अंदर डालना है ये गियर ऑयल, जो कि 140 नंबर का ये गियर ऑयल है। 140 नंबर या फिर 90 नंबर आप गियर ऑयल ले सकते हैं। और कितना ml डालना है वो भी आपको बताएंगे। ये काफ़ी पतला होता है जिसके वजह से शॉकर के अंदर साउंड आने लगता है। क्योंकि जब देखिए शॉकर में हमने शॉकर ऑयल डाले तो साउंड बढ़ गया, फिर उसको निकाल करके इंजन ऑयल डाले तो थोड़ा साउंड कम, यानी थोड़ा ज़्यादा मोटा किया तो साउंड थोड़ा कमा था। लेकिन इससे और थोड़ा मोटा देंगे तो गाढ़ा होता है। तो गाढ़ा करने के लिए डालेंगे हम 140 नंबर का गियर ऑयल। बट जिस बाइक के शॉकर में साउंड है उसी के अंदर यूज करना है, अन्यथा सभी बाइक के शॉकर में यूज नहीं करना है। और इसके अंदर हम गियर ऑयल डाल देते हैं, ब्रांड न्यू गियर ऑयल है। अभी इसको नापी करके हम क्या किए, देखिए 150 ml गियर ऑयल डाले। इसके अंदर 20 ml आपको इंजन ऑयल डालना है, 170 ml शॉकर ऑयल डालना है। जिस बाइक में साउंड आ रहा है उसमें 170 ml डालना है। देखिए दोनों को अच्छा से मिक्स कर, ताकि इसका तो थोड़ा ये गियर ऑयल पतला हो जाए। अब एक शॉकर में आपको डाल देना इस तरह। देखिए अब आप सोच रहे हैं मोटा ऑयल डाल दिया तो शॉकर हार्ड हो जाएगा, शॉकर वर्क नहीं करेगा। भाई प्रॉपर स्मूथ वर्क करेगा और साउंड 100% रिमूव हो जाएगा। पहले आपको बतलाए हैं, हम एक्सपेरिमेंट करते हैं उसके बाद वीडियो शूट करते हैं। एक तरफ से लेंथ कम है, एक तरफ से लेंथ ज़्यादा है। तो जिस तरफ से लेंथ ज़्यादा है उसको डालना है अंदर की तरफ, जिस तरफ से लेंथ कम है उसको ऊपर करके डालना है। इसके ऊपर एक वार्सल डालना है, ये बूस्ट डाल देना और इस नट को टाइट कर देना है। इसी तरह से आपको दोनों शॉकर में ऑयल डाल देना है। शॉकर का काम तो मेरा फाइनल हो चुका है कंप्लीट। देखिए शॉकर तो हमारा प्रॉपर भाई वर्क कर रहा है। यहाँ पे देखिए दोनों शॉकर वर्क कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि शॉकर के अंदर हमने गियर ऑयल थोड़ा मोटा वाला डाल दिया तो वर्क नहीं कर रहा है। शॉकर प्रॉपर हमारा स्मूथ वर्क कर रहा है भाई। अब चलिए फटाफट से सेटिंग करते हैं और बाइक को टेस्ट ड्राइव लेते हैं, उसके बाद बताएंगे साउंड आ रहा है या नहीं। तो हमने टेस्ट ड्राइव लेकर आ गए हैं। समथिंग जो टूटा फूटा रोड, जो पिच पे गड्ढा गुड्ढी सड़क वाला टूटा फूटा सड़क है, उस सड़क पे हमने बाइक को टेस्ट ड्राइव लिए।
और शॉकर हमारा प्रॉपर स्मूथनेस वर्क कर रहा है, देखिए वर्क कर रहा है, एकदम स्मूथ वर्क कर रहा है। अब आप सोच रहे हैं भाई बाइक को टेस्ट ड्राइव लिए नहीं होगा, तो देखिए साइलेंसर अभी हिट है और साइलेंसर थोड़ा इंजन ऑयल डाल देखिए जल रहा है ना, इससे भी आप पता लगा सकते हैं कि बाइक हम टेस्ट ड्राइव लेकर आए। तो बाइक को अभी हम चला करके आए हैं, समथिंग 2 किलोमीटर टेस्ट ड्राइव ले, बाइक से बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। अगर आप लोग के बाइक में फ्रंट शॉकर में काफी ज्यादा साउंड आ रहा है और साउंड से आप डेडिकेट हो गए और आपको मैकेनिक बोल रहा है कि फ्रंट शॉकर असेंबल बदलना पड़ेगा, तो उस टाइम आप शॉकर असेंबल रिप्लेस नहीं करके सिर्फ आप शॉकर के अंदर गियर ऑयल डाल दीजिए, जिस तरह से हम बतलाए हैं। बाइक का जो शॉकर का साउंड है वो 100% साउंड रिमूव हो जाएगा और आपका बाइक नया जैसा लगेगा। तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।